ओए ये क्या, ये लोग पटरी को टेढ़ा मेढ़ा कर रहे हैं और सामने से ट्रेन भी आ रही है। अगर गलती से पटरी पे ट्रेन चढ़ तो एक्सीडेंट हो सकता है। एक काम करता हूँ, जाके ट्रेन के ड्राइवर को बता देता हूँ, भैया रुको। ये क्या बात करता है यार। अरे ये ट्रेन रुक क्यों गई यहाँ पे? अभी तो सही चल रही थी। लगता है ड्राइवर को टॉयलेट आया। ओ ये अंकल यहाँ क्या कर रहे हैं? इनके हाथ में तो हथौड़ा भी है। मेरे को लग रहा है इनकी ट्रेन खराब होगी। ट्रेन ठीक कर रहे हैं अंकल। चलो ठीक है अंकल, इतने आप ट्रेन ठीक कर लो, मैं इतने गाय वाय बचा लेता हूँ जाके।